क्या हुआ यार, क्यों रो रही है? यार वो जाते जाते मेरा दिल तोड़ गया। वो मादर चोद था इसलिए मुझे छोड़ गया। मादर चोद के बच्चे। ओए मादर चोद की बच्चे सुन, अब वक्त नहीं है रोने का, अब वक्त है बच्चा होने का। तब क्यों नहीं रोई थी जब चिपक चिपक कर सोई थी? अब किया है तो भरो, उस टाइम बोलती थी और करो और करो। अगर तुम्हें ये वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो, और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो।